आप क्या बता रही हो? ये पेन, हाँ यहाँ तक। मोबाइल कितने देर यूज करती हो आप? सही से बताना। मोबाइल यूज नहीं करनी, दूध पीती हो? दूध पीना है। आप खड़े हो जाओ, एक्सप्लेन कर दो। क्या नाम है आपकी? ये जो पेन है आपकी पोस्चर के कारण है। दूध पियो, डाइट चाहिए, पोस्चर का ध्यान रखो। मोबाइल सही पोस्चर में यूज करो, नहीं तो नहीं यूज करो। मैं थोड़ी देर के लिए पेन एडजस्ट कर दे रहा हूँ, जिसको कायरोप्रैक्टिक बोलते हैं, लेकिन एक्सरसाइज करने पड़ेंगे, वो अभी एक्सप्लेन करा दे रहा हूँ। लेटो, हाँ उल्टा लेटो, 1 मिनट में हो जाएगा तुम्हारा काम। हाथ नीचे बेटा, हाथ नीचे, दोनों हाथ। यस, लो छोड़ो, लो छोड़ो, नहीं दर्द बढ़ जाएगी, लो छोड़ो। बस मेरी तरफ करवट ले, इधर इधर, मेरी तरफ, मेरी तरफ, मेरी तरफ। उधर जाओ, आधी करवट, आधी करवट बेटा, आधी करवट। इधर इधर इधर, हाँ लेट जाओ, लेट जाओ। कहाँ है पेन? अब पेन कहाँ? अब ये थोड़ी देर के लिए काम हुआ, इसे कायरोप्रैक्टिक बोलते हैं, परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। जादू हो गए? चलो ठीक है।